बकर भाई आई S10 की LCD बताने लगे हैं। बहुत जल्दी इसने काम सीख लिया, ऑनलाइन ही वीडियो देख देख के हमारी। आप भी जल्दी से हमारी वीडियो देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ़ोन फिक्स करें घर बैठे। बकर भाई ये देखें छा गए हैं। ये S10 सैमसंग S10 है, उसका पैनल चेंज कर रहे हैं। देखो बकर भाई को, ये बकर भाई ने सिर्फ हमारी वीडियो देख देख के ना चैनल से, यूट्यूब से टेक्नीशियन बन गया। दिखाओ भाई, इनको लेके आए